बच्चों बच्चों ये बताओ मैं किसका बच्चा हूँ? 3, 2, 1. मैं एक हिरन का बच्चा हूँ। बच्चों बच्चों ये बताओ मैं किसका बच्चा हूँ? 3, 2, 1. मैं एक तोता का बच्चा हूँ। बिल्कुल सही जवाब। इससे पहले अगर तुम अपने माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और अपने पापा से प्यार करते हो तो कमेंट में आई लव यू पापा लिख दो। बच्चों बच्चों ये बताओ मैं किसका बच्चा हूँ? 3, 2, 1. मैं एक मुर्गे का बच्चा हूँ।